बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी गला खराब होता है उसका फौरन इलाज कर लें। गले में बलगम बनना शुरू हो जाती है, बहुत ही तकलीफदेह मसला होता है। जिन लोगों को ये मसला होता है वो इस कैफियत को समझ सकते हैं। इसका इलाज बहुत ही आसान है। आपने आधा चम्मच कलवंजी लेनी है और 1.5 कप आपने पानी लेना है। इसे कहवा बना लें, 2 से 3 मिनट तक पकाएं। पकाने के बाद आधा कप इसे पी लें। आप देखें कि आपके गले और बलगम का इलाज हो गया है। बच्चे भी इसे पी सकते हैं। ये बेहद फायदे की चीज है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर जरूर करें।